देख सकते हैं आज हम हिक विज़न में एसएसडी कार्ड लगा कर दिखाएंगे आपको ये एसएसडी कार्ड किस तरीके से लगता है। एक सबसे पहले आपको ये देख रहे हैं स्क्रू हमें खोलना पड़ता है। पार्ट पीसीबी दिखती है, देख सकते हैं जैसे कि आप ये यहाँ हमारा सप्लाई और साटा केबल लगी हुई है। देखिएगा जैसे कि आप देख सकते हैं ये साटा केबल और ये पावर केबल होता है, इसे लगाइएगा इसको। देख सकते हैं जैसे कि ये हमारा एसएसडी है।